गुड। क्या नाम है जी? अनिल कुमार। अनिल कुमार है ना? जी। कहाँ से आते हैं? शारदा। शारदापुर सुरसुरी की शारदापुर ई। ई। शारदापुर ई ना? चलिए जी। गुड। कब से टाइपिंग कर रहे हैं आप? 2 सप्ताह हो गया है सर। हाँ? 3 सप्ताह हो गया है। 3 सप्ताह, लगभग 20-21 दिन है ना? चलिए जी। गुड। ये देखिए इरेक्शन जो आता है ना उसको थोड़ा सुधारिए, है ना? जी। जैसे वो कट दिखा रहा है ना, कट का चिन्ह गुड़ा का, जी। तो वो ये बताता है कि आप गलत कर रहे हैं ना? जी। चलिए उंगली रखने का तरीका सही है ना? उंगली रखने का तरीका सही है। बहुत प्रयास करता हूँ सर घर में भी जाके। अच्छा, घर में भी सिस्टम रखे हैं? जी। बहुत ज़्यादा प्रयास करिए, है ना? क्योंकि ये कंप्यूटर फील्ड है, जितना अनुभव करेंगे उतना ही आगे जाएंगे, ठीक है? अभी देखिए फर्स्ट बैच में एक लड़की का परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है। देन और 10 सेकंड का टाइम है आपके पास, 10 सेकंड। ओके देन स्टॉप।